साल 2002 की फिल्म कर्ज द बर्डन ऑफ द ट्रूथ में शिल्पा शेट्टी, सुनील शेट्टी और सनी देओल लीड रोल में नजर आए थे। इस फिल्म का गाना शाम भी खूब है। शाम भी खूब है, पास महबूब है, आज भी काफी पॉपुलर है। क्या हंसी है समा, धड़कने हैं जवां। इस गाने को उदित नारायण, अलका याग्निक और कुमार सानू ने मिलकर गाया था। दोस्ती के लिए और क्या चाहिए। ये गाना ट्रायंगल लव स्टोरी पर बेस्ड है। देखते तुझे दिल दीवाना हुआ। दो हीरो यानी सुनील शेट्टी और सनी देओल एक्ट्रेस शिल्पा शेट्टी पर दिल हार बैठते हैं। ये गाना आज भी किसी पार्टी और संगीत में चार चांद लगा देता है। शाम भी खूब है, पास महबूब है। तो आज के लिए इतना ही। मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त बाबू भाई। अब मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।